ये लाली या कॉमन मैना अल्हम्दुलिल्लाह मेरी छत पर अल्लाह की दी हुई कच्ची दूधिया छली खाकर कितनी खुश है। छलियाँ खाती जा रही है और खुशी के नगमे गाती जा रही है। मैना की इस तरह की सुरीली और नायाब आवाज़ें इससे पहले बहुत कम लोगों ने सुनी होंगी। लगता है अपनी ज़बान और अपने अंदाज में अल्लाह का शुक्र अदा कर रही है।